إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة معزز حاضرین جمعہ دینی بھائیو بزرگو عزیز نوجوانوں پیارے بچوں اللہ کے دین کو سمجھنا اس کی اہمیت کو سمجھنا اس کے خیر و برکت کو سمجھنا یہ بہت اہم ہے جب تک ہم اللہ کے دین اور دین کے احکام و مسائل کے خیر و برکت کو ایمان اور یقین کے ساتھ نہیں جانیں گے تب تک ہمارے لیے دین پر قائم رہنا دین پر جمع رہنا دین کے چھوٹے بڑے مسائل پر احکام پر ہدایتوں پر چلتے رہنا یہ آسان نہیں ہوگا تھوڑی سی بھی توجہ اگر ہم دیں گے تو ہمیں احساس ہوگا اس کا کہ اگر ہم دین کی بتائی ہوئی ایک ایک باتوں کی اہمیت فضیلت اور برکت دنیا کے اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی اگر ہم سمجھیں گے اور ہم سمجھتے تو ہمارے لیے اتنی مشکل نہیں ہوتی دین کی باتوں اور ہدایتوں پر اس کے بلند احکامات عقیدے یا اخلاقیات پر عمل کرنا اچھے سے اچھے معاملات کو کرنا ہمارے لیے مشکل نہیں ہوتا اسی لیے دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتایا کرتے تھے اپنے صحابہ کو ان کے واسطے سے ہم تک پوری امت تک یہ بات پہنچی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح چھوٹے چھوٹے مسئلوں میں آپ تعلیم دیا کرتے تھے چھوٹے چھوٹے مسئلوں میں آپ دھیان دیتے تھے اور ہدایتیں دیا کرتے تھے کہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بہت بڑی ہیں اگر ان کے خیر و برکت کو جانو ان کے انجام کو جانو ان کا نفع اور فائدہ جانو آپ سوچئے حضرت ابوذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے خلیل نے مجھے وصیت کی ہے کہ جب سالن بنائیں تو اس میں تھوڑا سا پانی بڑھا دیں تاکہ اپنے پڑوس کو پہنچا سکیں یہ معروف کر سکیں کتنی چھوٹی بات ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کی آپ تعلیم دیتے تھے آپ تعلیم دیتے ہیں لا تحقرن من المعروف شیئا نیکی اور بھلائی کا کام کتنا بھی چھوٹا ہو اس کو معمولی مت سمجھو بھلائی کا کام کوئی بھی ہو کتنا بھی چھوٹا ہو اس کو معمولی مت سمجھو کبھی کبھی چھوٹی سے چھوٹی بھلائی کا کام اور عمل
अल्लाह ताला की रजा का इतना बड़ा जरिया बन जाता है कि बंदे की बख्शिश हो जाती है। हाँ, ये ख्याल रहना जरूरी है कि ये छोटे छोटे अमल जिसे हमारे दीन में, हमारी दीन के अखलाकियात में गिनाया गया है, वो बुलंद कितनी है, उनकी बरकत कितनी है। अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक गरीब मिस्कीना, एक मिस्कीन औरत आई, दो बच्चों को लिए हुई, अपने दो बेटियों को लिए हुई। अम्मा आयशा ने उस मिस्कीन को 3 खजूर दे दिया। उसने एक खजूर अपनी एक बेटी को दे दिया, दूसरी खजूर अपने अपनी दूसरी बेटी को दे दिया, तीसरा खजूर जो था वो अपना खाने के लिए मुंह की तरफ उठाया। तब तक बच्ची ने भी मांग लिया, तो उन्होंने क्या किया, उस खजूर को 2 टुकड़ा करके अपना जो इरादा बनाया था खाने के लिए ना खा करके दोनों बच्चों को आधा आधा दे दिया। अम्मा आयशा बयान करती हैं, उनके सामने का ये वाकया है, कहती हैं कि मुझे बहुत हैरत हुई, मुझे बहुत हैरत की बात है, हैरत की बात है, लेकिन माँ की ममता, माँ की मोहब्बत, माँ का अपने बच्चों के साथ शफकत का मामला, कुछ भी हैरत की बात नहीं है, लेकिन देख के तो हैरत लगती है कि मुंह की तरफ एक खजूर उठा लिया हो मां ने और बच्चा मांगे और उठा करके फिर बच्चे को तोड़ करके दे दे, 2 बच्चे हैं, दोनों को आधा आधा दे दिया। उन्होंने ये वाकया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया। अम्मा आयशा ने ये वाकया जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया तो आप देखिए बात कितनी बड़ी है, हमारी नजर में बहुत छोटी बात है, लेकिन देखिए अल्लाह के यहां इस रहम दिली, शफकत और अपने बच्चों के साथ इस तरह अच्छे मामले की कीमत कितनी बड़ी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये सुना उम्मुल मोमिनीन आयशा के जबानी, तो आपने फरमाया, कहा कि इस अमल की वजह से उस औरत के ऊपर जन्नत वाजिब हो गई, इस अमल की वजह से जन्नत वाजिब हो गई। हम अपनी जिंदगी में देखें कि छोटे छोटे मामलात में, छोटे छोटे अमल के सिलसिले में हम क्या ये जज्बा रखते हैं कि अल्लाह ताला की मर्जी का और रजा का और उसकी रहमत का जरिया हो सकता है। इस तरह आप रगबत दिलाते थे, हम मुसलमान हैं, हम छोटे हो या बड़े हो, हमारी जिंदगी में ये सब चीजें अपने रंग के साथ रहनी चाहिए। इस्लामी मामले में जो हुस्ने मामला कहा जा सकता है जिसको, कि हमारे मामलात इतने अच्छे हों, हमारा बर्ताव इतना अच्छा हो, जिसको कह सकते हैं कि हमारा ट्रीटमेंट इतना अच्छा हो कि हम लोगों के साथ पेश आए अपने अपने कौल से, अपने अमल से, अपने बर्ताव से, तो वो इतना मुअस्सिर हो जाए, इतना मुअस्सिर हो और दिल में उसके पीछे इखलास और जज्बा हो कि अल्लाह ताला को चीज पसंद आ जाए। कम देखा जाता है, आप देखिए कम देखा जाता है कि इस तरह का अमल के पीछे आदमी ये जज्बा रखता हो, ताकि उसकी कीमत बहुत बड़ी हो सकती है अल्लाह ताला के यहां। हदीस में आता है एक शख्स एक दिरहम खर्च करके 1,00,000 दिरहम खर्च करने वाले पर फजीलत हासिल कर सकता है। आप सोचिए 1 दिरहम खर्च करके 1,00,000 दिरहम खर्च करने वाले पर फजीलत हासिल कर सकता है अल्लाह ताला के यहां, उसका दर्जा बुलंद हो सकता है। क्यों? 1 दिरहम खर्च करने वाले के पास तंगी है, मुश्किल है, बहुत कम उसकी हैसियत है 1,00,000 खर्च करने वाले के मुकाबले में, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत दोनों के लिए है और अल्लाह ताला चाहता है कि बंदा अपने अमल से, अपनी तलब से, अपने इखलास से अल्लाह ताला क्या दर्जा हासिल करे। तो अर्ज ये कर रहा था कि दीन के जो भी अहकाम हैं, जो भी मसाइल हैं, जो भी हिदायतें हैं, उनको मामूली नहीं समझना चाहिए, मामूली नहीं समझना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखे बयान फरमाया, कहा कि एक औरत को जन्नत मिल गई, एक बेताब प्यासे कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से, और एक औरत को जहन्नम में डाल दिया गया एक बिल्ली के साथ सख्त संगदिली का मुजाहरा करने की वजह से। बांध दिया, न खाना दिया न छोड़ा,
अल्लाह के नबी फरमाते हैं एक औरत को जन्नत मिल गई, एक अल्लाह की मखलूक पर उसने रहमदिली का मामला किया तो अल्लाह ताला ने उसके साथ रहमदिली का मामला कर दिया। थी औरत कोई बिगड़ी हुई लेकिन अल्लाह ताला के यहां उसकी जो रहमदिली एक मखलूक के साथ और उसका जो जज्बा उसकी फिक्र जो हो गई उसको कि ये कुत्ता अल्लाह की मखलूक है और इसके साथ आज बर्ताव कर देना, बड़ी तदबीर से उसने पानी निकाल करके कुएं से पिला दिया। तो हमारे लिए ये सब चीजें बहुत बड़ी हैं अगर हम सबक हासिल करें कि हम अपने जिस फील्ड में हैं, जिस नेटवर्क में हैं, जिस माहौल में हैं, अपनों के साथ हैं, गैरों के साथ हैं, कम्युनिटी अपनी है, गैर हैं, अपने करीबी हैं, दूर के हैं, हमारे मामलात छोटे और बड़े इतने अच्छे इतने बेहतर होने चाहिए और इस नुक्ते नजर से होना चाहिए कि अल्लाह के यहां इसकी कीमत बहुत बड़ी है। आदमी दुनिया के हिसाब से ना तौले, हम किसी की इज्जत करेंगे तो हमारी इज्जत करेगा, हमारी इज्जत कोई करता है तब हम इज्जत करेंगे, नहीं, हम कोई भी अखलाकी और इस्लाही और हुस्ने मुआमला का काम करें तो हमारे नजदीक उसकी कीमत यह हो कि हमारे दीन में इसकी बहुत बड़ी अहमियत है और अल्लाह ताला के यहां इसका बदला बहुत बड़ा है। देखिए हदीस में आता है अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि एक शख्स का हिसाब हुआ, आप फरमाते हैं कि एक शख्स का हिसाब हुआ, पहले जमाने का आदमी था तो उसके यहां कोई अच्छी चीज नहीं नजर आई, उसके हिसाब में अल्लाह के यहां कोई खैर नहीं नजर आ रहा था, बस एक बात थी। क्या बात थी? वो बात ये थी कि बड़ा आसानी पैदा करने वाला आदमी था, उसका काम था लोगों के साथ मुआमलात थे, तिजारत थी, उसका मामला ऐसा था कि वो अपने मातहतों को हुक्म दे करके रखा था कि जो आदमी मुश्किल में है देने के हिसाब से उसके साथ आसानी करना, उसके साथ आसानी करना, अल्लाह के बंदों के साथ आसानी करना, मामलात में आसानी हासिल होने के बाद और लोगों के साथ छोटे बड़े मसाइल में अखलाक और हुस्ने मामला का मुजाहरा करना, इसकी बहुत कीमत है, बहुत कीमत है। इसी के मुकाबिल में अगर आदमी दुरुस्त रवैया वाला हो, सख्त रवैया वाला हो, सख्त मामलात वाला हो, उसकी उसकी ताईद इस्लाम नहीं करता, उसको पसंद इस्लाम नहीं करता, क्योंकि इस्लाम इस्लाम बहुत बुलंद है। अल्लाह के नबी के फरमाते हैं ऐ अल्लाह रहम फरमा तो उस शख्स पर जो नर्म है, आप दुआ फरमाते हैं रहम अल्लाह इमरान सहलन, ऐ अल्लाह तू रहम रहम फरमा समान, हाँ जिसका मामला नर्म का है, नर्म रवि है, बर्ताव में नरमी है, खरीदता है तब भी, बेचता है तब भी, लेन देन अब हो गया तकाजा करता है अपने हक का तब भी, जो शख्स है अल्लाह तेरे बंदों में नर्म रवि का मामला करता है हर मामले में, ऐ अल्लाह ताला तू उस पर रहम फरमा। आप बताइए हम में कौन अल्लाह ताला की रहमत का मोहताज नहीं है? रात दिन हम हैं, बहुत सारे गुनाहों से लथपथ हम हैं, अल्लाह ताला की रहमत के हर वक्त मोहताज हैं। रहम दिली और रहम पर का बर्ताव और अच्छा मामला ये कितना बड़ा हो सकता है अल्लाह ताला के यहां, हमारे लिए कितने बड़े रहमत का मामला हो सकता है। देखिए अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं जब उस शख्स का हिसाब हुआ जिसके यहां कुछ भलाई नहीं नजर आ रही थी, एक ही भलाई थी, एक आदत थी उसकी, जहां जहां उसको लेना रहता था उनमें जिनको मुश्किलात रहती थी, तंगी में आदमी रहता था, देने की पोजीशन नहीं होती थी, तो उसके साथ रियायत करता था, माफी का मामला कर देता था। अल्लाह ताला ने उसके बाद जब उसका हिसाब हुआ और उसके पास यही अमल निकला तो अल्लाह ताला फरमाता है वो मेरे बंदों के साथ, ये मेरे बंदों के साथ नरमी का मामला करता था, आज ये नरमी का ज्यादा मोहताज है कि हम इसके साथ नरमी कर दें। ये जज्बा ये सोच जब बंदे की रहेगी तो उसके लिए मामला करना आसान हो जाएगा, बात में नरमी करना आसान हो जाएगा, बर्ताव करना आसान हो जाएगा, बहुत आसान होगा। और अगर ये चीज नहीं होगी तो बहुत मुश्किल पैदा होती है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी, तलकीन किया, आप समझाते थे, सिखाते थे, आप सिखाते थे कि लोगों के साथ हुस्ने मामला करो, हुस्ने मामला। दीनदार आदमी अगर हो
और उसके साथ हुस्ने मामला उसकी जिंदगी में उसकी आदतों में ना हो, लोगों के साथ अच्छा व्यवहार, अच्छा बर्ताव, अच्छे ढंग से पेश आना, मोहब्बतों के साथ पेश आना, छोटा है तो शफकतों के साथ पेश आना, बड़ा है तो अदब के साथ पेश आना, अगर ये चीज नहीं है तो आप बताइए उसका दीन कहाँ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो मेरा उम्मती नहीं है। आप फरमाते हो मेरा उम्मती नहीं है जो अपने बड़ों का अदब न करे, अपने छोटों पर शफकत ना करे, जिनको वलमा वो समझता है, जिनको अपना आलिम कहता है उनके हक और उनका मकाम ना पहचाने, वो हम में से नहीं है। बताइए बचा क्या समाज में, हमारे क्या बचा? या तो हमसे छोटे हैं लोग, या तो हमसे बड़े हैं लोग, या तो हमारे इल्म वाले हमारे रहनुमा हैं, उलू लब रहे, यही तो है समाज में। और है कौन? आपने सबके लिए एक उसूल बता दिया, हर आदमी को हमें देखना चाहिए कि उसका रवैया अपने छोटों के साथ कैसा है, अपने बड़ों के साथ उसका एहतराम अदब का मामला कैसा है, जिनको आलिम कहता है उनके ताल्लुक से उसका वतीरा, उसकी जबान, उसका कैरेक्टर, उसका बर्ताव और उसके मामला कैसे है। परख लेने की जरूरत है, हर आदमी परख ले अपने आप को, और कोई मासूम नहीं है इनमें। बड़ा हो तो भी मासूम नहीं है, आलिम हो तो भी मासूम नहीं है, छोटा हो तो भी मासूम नहीं है। जब कोई मासूम नहीं है हम में और आप में, तो जिनका जो मकाम और हद है वो मानना चाहिए और उसको देना चाहिए। अल्लाह के नबी के पास हजरत नौमान बयान करते हैं, नौमान इब्ने बशीर कहते हैं कि मुझे मेरे अब्बा ले आए अल्लाह के नबी के पास। वो किस लिए ले आए? वो वाकया ये था कि अल्लाह के नबी के पास ले आए नौमान इब्ने बशीर, कहते हैं कि मेरे अब्बा ने मुझे हदिया दिया था, या कह दीजिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए मेरे अब्बा, मुझे कुछ उन्होंने अतिया दिया था, वो एक घोड़ा था। तो अल्लाह के नबी के पास इसलिए ले आए कि अल्लाह के नबी आप इस बात पर गवाह रहिए कि मैंने नौमान को ये घोड़ा दिया है अतियतन, एबा किया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नौमान के सिवा और भी बच्चे हैं तुम्हारे? तो उन्होंने कहा हाँ या रसूलल्लाह। गवाह बनाने की जरूरत तो तभी आई पेश, तभी तो आई कि एक ही बच्चा होता तो जरूरत क्या थी, और भी बच्चे हैं। तो आपने फरमाया, कहा और भी बच्चे हैं तो सबको हेबा किया है, सबको हेबा किया होता तो भी गवाह बनाने की जरूरत नहीं थी। तो आपने फरमाया अदल करो, मुआमलात में अदल करो अपनी औलाद के साथ। आपने हुक्म दिया कि वो दिया हुआ हेबा लौटाओ, हालांकि दिया हुआ हेबा अतिया लौटाया नहीं जाता। आपने फरमाया जो दे करके किसी से वापिस मांगे तो उसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे कुत्ते की, कि कुत्ता कह करता है खुद चाटता है। लेकिन ये फैसले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये गलत फैसला तुमसे हुआ है कि एक औलाद को दिया बकिया औलाद को नहीं दिया, तो ये दिया हुआ तुम्हें लौटाना पड़ेगा, लौटाने का हुक्म दिया। क्यों? इसलिए कि मामलात में अगर इंसाफ और अगर हक की रियायत नहीं हुई तो उसके नतीजे बहुत खराब होते हैं, फसाद होता है, दिलों में बिगाड़ होता है, इख्तलाफ होता है, आपस के अंदर जो सलाह और मसलहतें होती हैं वो फसाद में बदल जाती हैं, बहुत सारी मुश्किलात पैदा होती हैं। अल्लाह के दीन के मुताबिक कायम किया हुआ जो अदल का निजाम है, और अदल के निजाम के खिलाफ जब कोई अमल होगा तो खैर और बरकत नहीं होगी। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात देखिए, इन चीजों का कितना आप ख्याल रखते थे। दीनदार हम हैं अल्लाह के फजल व करम से, हमें और फिक्र करने की जरूरत है। लेकिन देखिए दीन में अगर हमारे मामलात अच्छे नहीं हैं, गलत हैं, हमारा रवैया गलत है, हमारा रवैया जाबिराना है, हमारा रवैया सख्त है नर्म के बजाय, तो हमें नरमी पैदा करने की जरूरत। आप कितने नर्म थे आप सोचिए, नरमी पैदा होने से अल्लाह की तरफ से इज्जत घटती नहीं है, हैबत पैदा होती है। कोई बड़ा आदमी
आप उम्र में बड़े हो, घर में बड़े हो, समाज में बड़े हो, किसी एतबार से बड़े हो, जब बड़े होंगे और बड़ाई के साथ साथ रिफ्कत और नरमी होगी, रिफ्क और नरमी होगी, तो उसका असर बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू मसूद बद्री साहबी हैं रदियल्लाहु अन्हु, एक दिन वो अपने गुलाम को मार रहे थे किसी बात पर, अल्लाह के नबी आ गए तो आपने आवाज दी, एलम अबा मसूद, तो कहते हैं मैं गुस्से में था और मुझे ऐसा तो लगा कि कोई आवाज दे रहा है लेकिन मैं ध्यान नहीं दे पाया, फिर आवाज आई आपकी, फिर आई आवाज, तब तक मैं मुड़ करके देखता हूं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, तो आपकी हैबत से मेरे हाथ में जो कोड़ा था वो गिर गया। आपकी नरमी देखिए कैसी थी, लेकिन दिलों पर असर कितना था, असर इतना था कहते हैं वो कोड़ा गिर गया। ये मामला गलत था। आपका आपकी सूरत हाल ऐसी थी कि कभी आपकी जबान पर कोई भी फहश कलिमा, फहश कलाम, सख्त मतलब बर्ताव, मारने पीटने का मामला किसी को नहीं मारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना अपनी बीवियों में किसी को मारा, ना अपने गुलाम को मारा, लेकिन असर और दबदबा कितना था देखिए। कहते हैं मेरे हाथ से कोड़ा गिर गया जब आपको देखा, और आपने उस वक्त फरमाया, कहा कि अबू मसूद जितना तुम्हें कंट्रोल है इस गुलाम पर, इससे ज्यादा कुदरत रखता है तुम्हारा रब तुम्हारे ऊपर। अगर किसी गलती पर तुम इसे सजा दे रहे हो तो सोचो तुम्हारा रब अगर तुम्हारी गलती पर तुम्हें सजा दे तो तुम्हें कहां पनाह मिलेगी। ये मुराद थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। वो कहते हैं उसके बाद मैंने किसी गुलाम को नहीं मारा, मैंने उसको आजाद कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहा कि अगर तुमने ऐसा ना किया होता तो तुम्हें आग पकड़ लेती। आप सोचिए ये सारे मामला कैसे कर सकते हैं हम, इन सब इस तरह के बर्ताव हम एक दूसरे के साथ कैसे कर सकते हैं। ये उसी वक्त कर सकते हैं जब हमारी बुनियाद दीन पर हो, हमारी बुनियाद अकीदे पर हो, अच्छे मामले की बरकत पर हमारा ईमान हो, हमारा अकीदा हो कि अच्छा मामला करेंगे हमारे लिए उसका बदला बहुत बड़ा है, उसका बदला बहुत बड़ा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिक्र किया गया, एक सहाबी रसूल ने जिक्र किया, कहा कि एक औरत है बहुत मशहूर है, किस मसले में, अपनी दीनदारी में, नमाज में, रोजे में, सदकात में बहुत मशहूर है वो औरत, लेकिन अपने पड़ोसियों के साथ उसका व्यवहार बहुत गलत है। ये वाकयात इसलिए नहीं है, ये वाकयात इसलिए नहीं है कि हमने कहीं से या आपने कहीं से किसी से सुन लिया, हमने सुन लिया, बयान कर दिया, आपने बयान कर दिया, हमने आपस में सुन लिया, ये वाकयात इसलिए नहीं है। ये वाकयात इसलिए हैं कि हम नसीहत हासिल करें, याद रखें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया गया एक खातून का कि वो मशहूर है अपनी परहेजगारी में, दीनदारी में, बड़ी पाबंद है सौमो सलात की, लेकिन पड़ोस उसके बर्ताव से परेशान है। तो अल्लाह के नबी ने एक ही जुमला कहा कि वो जहन्नम में जाए, वो जहन्नम में जाएगी। यानी इस्लाम में और पड़ोसी कोई भी हो, कोई जरूरी नहीं है कि पड़ोसी हमारा मुसलमान ही हो, पड़ोसी दीनदार ही हो, पड़ोसी नॉन मुस्लिम हो सकता है, हिंदू हो सकता है, जैन हो सकता है, यहूदी हो सकता है, ईसाई हो सकता है, किसी भी मजहब से उसका ताल्लुक हो सकता है। पड़ोसी वो है जिसका दरवाजा हमारे दरवाजे से ज्यादा करीब है, जो करीब है हमारे घर से वही पड़ोसी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपने फरमाया वो जहन्नम में जाएगी। फिर जिक्र किया गया कि एक औरत है, फराइज की तो पाबंद है, नवाफिल उसके पास ज्यादा नहीं है, लेकिन वो अपने पड़ोस के साथ बहुत अच्छा बर्ताव करती है, तो आपने फरमाया वो जन्नत में जाएगी। दीनदारी का मामला, हमारे ईमान और हमारी नमाज और हमारे अकीदों का मामला, ये हमारी जिंदगी के मामलात पर असरअंदाज होता है। अगर असरअंदाज ना हो तो इसका माना यह है कि वो बुनियादें हमारी कमजोर हैं,
हमारा आखिरत पर ईमान, हिसाब किताब पर ईमान, अल्लाह ताला की रहमत और रजा और जन्नत पर ईमान, ये इस बात का तकाजा करता है कि हमारी जिंदगियों में उसके लिए लालच हो और अमल हो, लालच और अमल होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान करके ये सबक दिया है, ये सबक दिया है कि मुआशरे में रहने वाला हर फर्द, छोटा हो या बड़ा हो, मुअद्दब हो, बाखलाक हो, मामलात उसके अच्छे हो, हर एक का हक और मकाम पहचानता हो, बर्ताव ऐसा करता हो किसी भी बर्ताव को मामूली ना समझता हो, अल्लाह ताला के यहाँ तो ऐसा है कि कभी कभी बंदे की कोई चीज और कोई अमल इतना अल्लाह को भा जाती है, इतना अल्लाह पसंद कर देता है कि सब माफ कर देता है। और कभी कभी अल्लाह ताला नाराज होता है बंदे के अमल से, बंदे के बुरे बर्ताव से, गलत रवैये से, तो बर्बाद कर देता है। इसीलिए जबान का इस्तेमाल, बर्ताव अपना, लोगों के साथ मामलात का रवैया ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए कि लोग ये समझें कि एक आदमी मुसलमान है तो मुसलमान का इसका इस्लाम और इसका ईमान इसको कितने बुलंद अखलाक पर खड़ा रखा, बुलंद अखलाक हो, बुलंद अखलाक से तो आदमी को परखा जाता है, आदमी की नमाज परखी जाती है कि अखलाक इसका बुलंद है या नहीं। इन्ना सलात तनहा अनिल फहशाय वल मुनकर, उसके यहां फाहिश गोई नहीं होती, फहेश अमल नहीं होता, गलत चीजें, मना चीजें, ममनू चीजें उसकी जिंदगी में नहीं होती। क्यों? अल्लाह के सामने जब कयाम करता है, अल्लाह के लिए जब रुकू करता है, अल्लाह के सामने जब सजदे में जाता है, तो ये सबक उसकी जिंदगी में मिलता है कि सब हम अल्लाह के हुक्म की फर्माबरदारी करते हुए करते हैं और इससे बड़ी कोई इबादत नहीं जाहिरी इबादतों में नमाज से। तो जब ये बहुत बड़ी इबादत है तो इसका असर जिंदगी के दूसरे हमारे मामलात, बर्ताव और अमल पर रहना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीजों की जो तालीम दी है, तलकीन की है, ये हमारा वतीरा रहना चाहिए, वतीरा। आमतौर पर आप देखेंगे बेअदब समाज है, अक्सर हमारे नौजवान भले पढ़े लिखे हों वो आदाब नहीं जानते, वो ये जानते नहीं कि दीन में अदब की हैसियत क्या है, हुस्ने मामला की हैसियत क्या है। बड़ों के सामने ऊंची आवाज से बात नहीं कर सकते, उलमा के हक और मकाम को नहीं जानते तो वो आखिर अंजाम क्या होगा। बयान से बाहर है सारी बातें, बयान से बाहर है, उन सब चीजों को बयान करने की गुंजाइश भी नहीं है। बात सिर्फ यह है कि हर शख्स को ये देखना चाहिए, हम में हर एक को, मैं अपने को भी और आप सबको इस बात की नसीहत और वसीयत करता हूं कि हम देखें कि हमारे मामलात और बर्ताव एक दूसरे के साथ कैसे हैं, छोटों के साथ कैसे हैं, बड़ों के साथ कैसे हैं, अपनी माँ के साथ, बाप के साथ, भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ। अगर हमारा मामला गलत है, गलत रुख पर जा रहा है तो वईद है। रिश्तेदारियों का मसला सबसे क्लोज है, माँ सबसे बड़ी सिला रहमी में हकदार है हमारे अच्छे बर्ताव और हुस्ने मामला के। ऐसे ही दूर के भी अल्लाह के नबी के पास एक सहाबी आए, हजरत अबू हुरैरा बयान करते हैं, उन्होंने कहा कि मेरे रिश्तेदार हैं, मैं उनके साथ अच्छा सलूक करता हूं, मेरे साथ जहालत के साथ पेश आते, जहालत बहुत बातें उन्होंने की। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर ऐसा ही है जैसे तुम कहते हो, तुम अच्छा सलूक करते हो, बुरा सलूक करते हैं, तुम उनका ख्याल रखते हो, तुम्हारा ख्याल नहीं रखते, गलत ढंग से तुम्हारे साथ बर्ताव करते हैं, तो आपने फरमाया अगर ऐसा ही है जैसे तुम कहते हो तो तुम्हारे साथ एक फरिश्ते की अल्लाह की तरफ से मदद हो जाती है जो उनके चेहरों पर, उनके मुंह में गर्व राख डालता रहता है। जब तक तुम ऐसा करते रहोगे तब तक अल्लाह ताला के फरिश्ते की तरफ से तुम्हारी ताईद, नुसरत और मदद होती रहेगी और तुम्हारा वो रिश्तेदार अल्लाह की तरफ से जलील होता रहेगा जो रिश्तेदार तुम्हारे साथ गलत बर्ताव करता है। एक मुसलमान होने के नाते हम किसी भी रिश्ते में, किसी भी मकाम पे हो, अगर ये जाने हम
कि अपने रिश्तेदार के साथ गलत मामला और गलत बर्ताव और जाहिलियत करना, सिला रहमी करने के बजाय रिश्ते काटने वाली बात और अमल करना, यह इतना खतरनाक है कि हम अल्लाह की तरफ से जलील कर दिए जाएंगे तो आदमी चौकन्ना हो जाए। इसलिए इन बातों का खुलासा यही है मुख्तसरन मेरे भाइयों कि हम सबको देखना चाहिए कि हम मुसलमान हैं, हमारा इस्लाम में मुआमलात की, अच्छे बर्ताव की, एक दूसरे के साथ अच्छा रहन सहन, अच्छी मुआशरत की कीमत क्या है, एक दूसरे के अदब व एहतराम और शफकत का दर्जा अल्लाह ताला के यहाँ कितना है, और छोटा से छोटा भी मामला हो, कुछ नहीं तो अच्छी बात कर ले आदमी, अच्छे से पेश आ जाए आदमी, जिसको बदतरीन समझता हो अपने समाज में वो आ जाए तब भी उसके साथ अच्छे से पेश आना चाहिए। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि एक शख्स आया तो आपने कहा कि ये अपने कबीले का सबसे बदतरीन आदमी है और वो आ गया आपके पास, तो आप बहुत अच्छे ढंग से पेश आए, बहुत अच्छे ढंग से। अम्मा आयशा परेशान हो गई कि अभी तो आपने कहा था कि अपनी कौम का, अपने कबीले का सबसे बुरा आदमी है और आप उसके साथ इतने बुलंद अखलाक के साथ पेश आए, तो पूछ बैठी कि अभी तो आपने कहा था और आप इस तरह पेश आए, तो आप फरमाते हैं आयशा मुझे तुमने कब अखलाक में बुरा पाया है, आप बताइए। आपने क्या फरमाया, आयशा तुम अपनी जिंदगी और साथ में तुमने कब पाया है अब मुझे कि अखलाक में मैं बुरा हूं, यानी बदतरीन आदमी के साथ भी एक मुसलमान अच्छे अखलाक का ही मुजाहरा करे। अल्लाह ताला हम सबको इन चंद बुनियादी नसीहतों को पेश नजर रख करके मामलात में, बर्ताव में बेहतर से बेहतर तरीका अपनाने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन जब तक हम जिंदा रहें, दीन पर जिंदा रहें, दीन में अपनी इज्जत और दीन में अपना वकार समझें, दीन ही के वास्ते से दुनिया और आखिरत की कामयाबी का ईमान रखें, इस बात का ईमान हो, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि दीन ही के वास्ते से दुनिया में हमें इज्जत मिलेगी और आखिरत में भी, और हम ऐसे ही सोचें, ऐसे ही कहें और ऐसे ही यकीन रखें जैसे अमीरुल मोमिनीन उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा था। उनसे कहा गया उस इलाके में जब दाखिल हुए बहुत बड़े ईसाइयों के बेल्ट में, तो देख कहा कि आप तो कपड़े तो बदल लीजिए, आप सवारी पर तो सवार हो जाइए, आप दाखिल हो रहे हैं शहर में, उमड़ा हुआ है ये जम्मे नफीर देखने के लिए कि अमीरुल मोमिनीन आ रहे। ये बात अबू उबैदा इब्ने जर्राह ने कही थी, तो उन्होंने कहा कि अगर तुम्हारे अलावा कोई और होता तो मैं बहुत सख्त सजा देता। हमें इज्जत मिली है तो इस्लाम से मिली है, हमें इज्जत किससे मिली है, इस्लाम से मिली है। अगर तुम ये सोचते हो इज्जत हमारे दुनिया के अंदर जाओ जलाल का जो तरीका है उसको अपनाने से मिलने वाली है तो जलील हो जाओगे। अल्लाह ताला ये समझ हम सबको अता फरमाए, हर छोटे बड़े को अता फरमाए। रब्बुल आलमीन जब तक हम जिंदा रहें, तेरे दीन पर रहें, तकवा पर रहें, तेरे नबी के मसलक पर रहें, मसलके सलफ पर रहें, और जब भी हमारी मौत हो तो इसी पर हो। वाखरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।